वाह, आज मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि आज मैं अपने ऑल टाइम फेवरेट साइंटिस्ट मिस्टर नवीन प्रयोगवाला के साथ रेडियो शो पर बात करने वाला हूँ। मुझे टेंशन के मारे कहीं अरे नहीं, मैं जब भी नर्वस होता हूँ तो मुझे अक्सर हिचकी आ जाती है। हाय हैरी, कैसे हो? मुझे रेडियो शो पर बात करनी है और अचानक मुझे ओह, फिर से। जब किसी को हिचकी आती है तो तुम्हें पता है कि क्या करना चाहिए? नहीं, क्या? तुमने मुझे क्यों डराया गमी? बड़े बुजुर्गों का कहना है कि हिचकी भगाने का ये सबसे बेहतरीन तरीका है। और देखो, तुम्हारी हिचकी बंद हो गई। क्या कहा तुमने? अब अगला प्लान। क्या तुम्हें पता नहीं कि कैसे भगाते हैं हिकअप्स को? नहीं, बताओ। हम ये ट्राई कर चुके हैं। ओह, सॉरी। कोई बात नहीं। ये तुमने पहले भी किया होगा, पर मुझे लगता है कि शायद इस बार ये काम कर गया। बिल्कुल। तुमने तो कमाल कर दिया। I've got the hiccups in the morning. I've got the hiccups till at night. Here comes another, and yet another. Tell me how to stop this blight. Why do I hiccup in the morning? Why do I hiccup still at night? Don't know what caused it. Wish I could stop it. Hiccups giving me a fright. I tried to hold my breath forever. I tried to wash the hiccups down. I even tried to scare myself to stop that hiccup sound. Oh no, here it comes again. अब अगला प्लान। मुझे लगता है कि अब हमें हिचकी भगाने के 105 तरीके वाली बुक पढ़नी चाहिए। ओके, अब अगला प्लान। गहरी सांस लो। ओके, अब अगला प्लान। अपना ध्यान ऐसी सारी एक्टिविटीज में बांटो जिससे कि हम भूल जाएं कि हमें हिचकी आ रही है। मुझे चक्कर आ रहे हैं। बस करते रहो, तुम्हें हिचकी नहीं आनी चाहिए। काला, एक बात बताओ, हमें ये करने की क्या जरूरत है? क्योंकि ऐसा करने से हिचकी चली जाती है। पर हम दोनों को हिचकी नहीं आ रही। ये सेहत के लिए अच्छा होता है। शायद तुम ये भूल रही हो कि गमी को हिचकी आ रही है, हमें नहीं। और क्या तुमने देखा कि उसकी हिचकी बंद हो गई है? बस थोड़ी देर के लिए ही। ग्रैनी पीटर्स, अब आप ही कुछ करिए ना। हम दोनों तो सारे उपाय करके थक गए। सब कुछ ट्राई किया पर कोई भी आइडिया काम नहीं कर रहा। क्या तुमने हिप्नोटिज्म ट्राई किया? नहीं, हमने अभी तक ये नहीं ट्राई किया। क्या ये काम करेगा? तुम्हें अब हिचकी नहीं आ रही है। तुम्हें अब हिचकी नहीं आ रही है। मुझे अब हिचकी नहीं आ रही है। मुझे अब हिचकी नहीं आ रही है। मुझे तो पहले से ही पता था, हिप्नोटिज्म काम नहीं करता है। पर इसे रोकने का कोई तो तरीका होगा। ओके, हमने अपना आखिरी प्लान भी अपना लिया। ध्यान भटकाया, सांस रोकी, हिप्नोटिज्म भी ट्राई किया, पर कुछ भी काम नहीं आया। आपको क्या लगता है ग्रैनी पीटर्स? मुझे लगता है दोस्तों कि हमें ये प्लान भी ट्राई करना चाहिए। ये प्लान भी फेल हो गया। अब ज्यादा प्लान्स नहीं बचे हैं। ओह, इस हिचकी से तो मेरा सर फटा जा रहा है। हमें कोई ना कोई सलूशन तो ढूंढना पड़ेगा। आप ही कुछ बताइए ग्रैनी पीटर्स।
देखो मुझे लगता है रुको, मुझे एक और ग्रेट आइडिया आया। एक और। हमें इसे पहले ही ट्राई करना चाहिए था। ओके, क्या तुम्हें पता है हिचकी भगाने का ये एक बेहतरीन प्राचीन उपाय है जो है टंग ट्विस्टर। तो गमी, मैं जो कहती हूँ वो दोहराओ। चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदी के चम्मच से चटनी चटाई। मैं जानता था ये भी काम नहीं करेगा। अब हमारे पास सिर्फ 2 प्लान्स बचे हैं। हम ये कर सकते हैं। इस हिचकी को आज किसी भी हाल में बंद होना ही होगा। आपने अभी तक हमें अपना आइडिया नहीं बताया ग्रैनी पीटर्स। दरअसल कुछ सोच नहीं पा रही हूँ, पर जो भी हो इसके लिए मेरे पास एक बढ़िया उपाय है, जो है चंदू के चाचा ने चंदू के चाची को चांदी के चम्मच से चटनी चटाई। हम ये करके देख चुके हैं। अच्छा, सॉरी। हाँ, ये कर चुके हैं, फिर भी हिचकी नहीं गई। क्या तुम्हें यकीन है? हाँ, पता नहीं अब क्या करें। जितने तरीके थे वो तो हमने आजमा लिए, पर फिर भी उससे हिचकी नहीं गई। ये काम कर गया। मुझे लगता है कि इतनी देर से हम शायद गलत तरीके इस्तेमाल कर रहे थे। खैर, शुक्र है, एक बात तो अच्छी हुई कि ये हिचकी की बीमारी अब हमसे दूर भाग गई। बस इसी की कमी थी। ये बीमारी हम सबको लग गई है। पर हैरी, ये इतनी बुरी बात भी नहीं है। पर ये बताओ, इस हिचकी से हम सबको कौन बचाने आएगा? देखो, किसी को जरूरत नहीं है हमें इससे बचाने की, क्योंकि ये बहुत ही मजेदार है। बस देखते जाओ। हाय गमी। ओह, हाय हैरी, हाय काला। हैप्पी को हाय नहीं बोलोगे? हैप्पी? ये मेरा नया दोस्त है हैप्पी। हाय हैप्पी। हाय। चलो फिर मिलते हैं। आ जाओ हैप्पी, मैं जानता हूँ तुम चेस अच्छा खेलते हो, पर चलो अब कुछ बाहर चल के खेलते हैं। क्या तुम्हें कोई दिखाई दिया? मुझे तो वहाँ कोई नहीं दिखा। दिखेगा तब जब वहाँ कोई होगा, लेकिन मुझे लगता है कि हमारे गमी को हैप्पीज दिखाई दे रहे हैं, जबकि हैप्पी नाम का कोई शख्स वहाँ है ही नहीं। पर जरा सोचो, ये हैप्पी आखिर है कौन? गमी का नया दोस्त है, जो हकीकत में है ही नहीं। वाह, तुम बहुत अच्छा खेलते हो दोस्त, लेकिन जीतने के लिए बॉल बास्केट में डालनी होगी, इस तरह। हमारे गमी का इमेजिनेशन बहुत ही बढ़िया है, पर ये तो ज्यादा ही हो गया। अब हम क्या करें? ग्रैनी पीटर्स से बात करते हैं। तुम्हारी बारी है हैप्पी। बैम्बूजी, क्या बात है। अब पता है बराबरी की टक्कर होगी। इसे कहते हैं गुलाटी बास्केट। तो ये सब ऐसा है ग्रैनी पीटर्स। आपको क्या लगता है? हाँ, मुझे ऐसा लगता है गमी जरूर ऐसी हरकत कर सकता है। वो पुरानी कहावत है ना, एक में आधा पौना कम। आपका मतलब है कि उसका हाँ, थोड़ा सा पागल है, कम दिमाग है। लेकिन वो हमारा दोस्त है, अब हम क्या करेंगे? शुरुआती दौर पर कोशिश कर सकते हैं हम हिप्नोटिज्म। बहुत ही बेकार आइडिया है, लेकिन लगता है फिलहाल इससे बेहतर आइडिया और कोई है नहीं। हैप्पी नाम का कोई दोस्त नहीं है। अब इस बात को दोहराओ गमी। मेरा हैप्पी नाम का कोई दोस्त नहीं है। वाओ, तुमने कर दिखाया हैरी। ये तो मेरे जैसा जीनियस ही कर सकता है शायद। हे हैरी, तुम हैप्पी को हिप्नोटाइज नहीं करना चाहोगे? हाँ, तो अब तुम क्या करोगे जीनियस? हाँ, कुछ नहीं। चलो हैप्पी, हम चल के पार्क में खेलते हैं।
Need my imaginary friend. He's my bestest pal. You may not see him, but I can. He is really swell. We have fun, fun, fun playing ball, ball, ball. He will pick me up when I fall. Need my imaginary friend. He is so much fun. He plays the games I want to play in the rain and sun. We can laugh all day long, long, long. He will sing with me all my song. अगर ग्रैनी पीटर स्केच बना ले तो कम से कम ये पता चल जाएगा कि अपने गमी का वो काल्पनिक दोस्त आखिर दिखता कैसा है। हो गया। तो क्या ऐसा है तुम्हारा हैप्पी? हाँ बिल्कुल, वाबा डाबा डू। और कुछ नहीं तो तुम्हारा हैप्पी कम से कम हैप्पी लग रहा है। हाँ, लेकिन बात ये है कि गमी का बर्ताव हमें बिल्कुल भी हैप्पी नहीं कर रहा है। वो हैप्पी ने आपकी लैब में एक एक्सपेरिमेंट किया है ग्रैनी। हाँ, मैं जानती हूँ। हैप्पी टूबा प्रैक्टिस कर रहा है। हम जानते हैं। वूजी वूजी, हैप्पी हमारे लिए एक बड़ा सा पंखा लेकर आया है। हम जानते हैं। अब हम क्या करेंगे ग्रैनी पीटर्स? बस अब सिर्फ एक ही रास्ता बचा है। हमें किसी और की मदद लेनी होगी। डॉक्टर मदद। हाँ, बोलो। हमारा दोस्त अपनी अलग काल्पनिक दुनिया में जी रहा है। हमें जल्द ही मदद चाहिए। जल्द से जल्द। नहीं, जल्द से जल्द से जल्द चाहिए। इतना जल्दी? अब मैं क्या भूतकाल में से आऊं? अगर ये भूतकाल से आएंगे बहुत लेट हो जाएगा ना। पिंग पोंग खेलने के बारे में क्या ख्याल है दोस्त? लेकिन जब तक डॉक्टर यहाँ नहीं आते हम गमी का क्या करें? एक ही चीज कर सकते हैं, उसका साथ देते हैं, नाटक करते हैं कि हमें भी हैप्पी दिखता है। ठीक है। अच्छा जोक था हैप्पी। तुम बहुत अच्छा खेल लेते हो हैप्पी, सच में। टेस्टी कुकीज के लिए थैंक यू हैप्पी। दोस्तों, ये काम नहीं कर रहा है। वो हमारी ओर देख रहा है। हमें और बेहतर नाटक करना होगा। वाह, ये तो काफी शानदार कॉस्ट्यूम पार्टी है हैप्पी। लाजवाब डांस कर लेते हो हैप्पी। क्यों, मजा आ रहा है ना हैप्पी? कौन है यहाँ जो काल्पनिक दुनिया में जी रहा है? किसी ने बताया नहीं कि 3 लोग हैं। सुनो, बुरा मत मानना दोस्तों, पर मुझे ऐसा लगता है कि तुम सब पागल हो गए हो। हैप्पी बस एक काल्पनिक दोस्त है। वो सच में यहाँ पर नहीं है। वो बस मेरी इमेजिनेशन में है। मतलब तुम्हें सब पता था? हाँ, और नहीं तो क्या। तुम सबको क्या लगा कि मेरा दिमाग खराब हो गया है? मुझे सोच के मजा आ रहा था कि मेरे काल्पनिक दोस्त के साथ मैं चेस, बास्केटबॉल वगैरह सब कुछ खेल सकता हूँ। हम भी तो वही कर रहे थे, इसलिए क्योंकि हमें तुम्हारी चिंता हो रही थी गमी। तो लगता है हमें आपकी जरूरत नहीं है डॉक्टर जी। हम बस इमेजिनेशन का खेल खेल रहे थे, पर अब जब आप यहाँ आ ही गए हो तो इस खेल में शामिल हो जाओ। Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. एक एकदम परफेक्ट छुट्टी का मौसम। तो दोस्तों, हम
हमें अब छुट्टियों की तैयारी शुरू करनी होगी। ग्रैनी पीटर्स कुकीज बनाएंगी। हैरी, तुम्हें म्यूजिक अरेंज करनी होगी। और गमी, याद रखना तुम्हें लानी है क्रिसमस ट्री। याद रहेगा काला, और मैं तुम्हारे लिए सबसे बड़ा और अच्छा वाला ट्री लाऊंगा। ये क्या? नॉर्थ पोल में एक बहुत बड़ा स्नो स्टॉर्म आया है। तो इसका मतलब सांता इस बार बच्चों को तोहफे नहीं बांट पाएंगे। शायद मैं उनकी मदद कर दूं। देखो, वो सांता है, वो कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लेंगे। हाँ, देखा? शायद वो इस वक्त हमारी चिमनी से हमारे घर में आ रहे हैं। पता है, पहले लैंड करने का अपना ही एक नुकसान होता है। बिल्कुल सही कहा। हेलो, अजीब से रेंजर्स, आप बिना बुलाए यहाँ क्यों चले आए हो? वाह, अब पैरों के साथ साथ मेरे कान भी दुखने लगे हैं। क्या आपको इस बात का पता नहीं कि अंदर आते वक्त हमेशा दरवाजा खटखटाना चाहिए? माफ करना, नहीं सुना है। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? हम ऊपर से गुजर रहे थे और तब हमने तुम्हारे हरे दोस्त की बात सुनी। इसने सही कहा, सैंटा दक्षिणी तूफान में फंस गए हैं और वो तोहफे टाइम पर नहीं पहुंचा सकते। अब हम क्या करेंगे? जो तुमने कहा दोस्त, तोहफे पहुंचाने में मदद करनी चाहिए। तो मैं तुम्हें डेप्यूटी सेंटा घोषित करता हूँ और तुम्हें डेप्यूटी एल्फ। ये रहा मैप जहाँ गिफ्ट्स डिलीवर करनी है। पर गिफ्ट्स है कहाँ? आई होप के कुकीज कम ना हो। अगर कम पड़ गए तो पार्टी में मजा नहीं आएगा। चलो जल्दी से काम पे लगते हैं। शायद सबसे पहले स्कूटर चलाना सीखना होगा। यूहू, क्रिसमस ट्रीट्स। जवाब, थैंक्स। क्या तुम जानते हो दक्षिण किस तरफ है? कहीं मैंने गमी को ज्यादा तो नहीं सुना दिया? ओहो, जॉकी! ओह, दूसरों को ऑर्डर दे रही थी और मैं खुद ही टर्की लाना भूल गई। और तेज चलो हैरी, अगर हमें क्रिसमस ट्री लेकर डिनर के वक्त तक घर पहुंचना है तो हमें ये सारे तोहफे 120 की स्पीड से पहुंचाने होंगे दोस्त। Ring ding ding ding, ring ding ding. There's a snowstorm on the North Pole. Santa's sled is buried in snow. The weather is simply frightful. There's no way for him to go. Where Santa's little hampers ring-a-ling-a-ding ding dong, dropping presents off all over town while the children sing. Ring ding ding ding, ring ding ding. There's a snowstorm on the North Pole and there is no end in sight. Santa needs our help right now. He can't take off on his flight. Where Santa's little hampers, candy canes and shiny toys, for the children sleeping safe and sound. We're spreading Christmas joy. Ring ding ding ding, ring ding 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 dong. बस अब ये आखिरी तोहफा डिलीवर करना है दोस्त। ओह नो, ये तो ग्रम्पी मैक्राब के लिए है। मिस्टर मैक्राब के लिए डिलीवरी है। मिस्टर मैक्रैब आज कोई डिलीवरी नहीं लेंगे। पर छुट्टियों के दिन मुंह फुलाए बैठना आसान नहीं होता, लेकिन मैं पूरी कोशिश करता हूँ। लगता है कोई मुझसे मिलने आया है। आशा करता हूँ कि
ये तोहफा घटिया किस्म का होगा। काश आपकी ये बात सच निकले सर। अच्छा अब हम निकलते हैं। टर्की खत्म हो गया? सच्ची? और टर्की खत्म हो गया? सच्ची? नहीं, ब्रेड पे केचप डालने से वो टर्की की तरह नहीं दिखता है। ओह नो! प्रॉब्लम हो गई। तो क्रिसमस ट्री के साथ साथ डिनर में भी थोड़ी सी गड़बड़ हुई है, इसलिए हम क्रिसमस डिनर में खाएंगे स्वाद से भरपूर ब्रेड बटर। सब सच बोल रहे हैं। तो मैं भी बता दूं कि कुकीज लजीज बने हैं, लेकिन थोड़े से ज्यादा जल गए हैं। और तो और, जब मैं और गमी तोहफे बांट रहे थे तो लिस्ट में हमारे नाम के कोई तोहफे नहीं थे। मतलब इस साल हमें कोई तोहफा नहीं मिलने वाला है। ये छुट्टियां तो बहुत ही बेकार रही हैं, तो हम सब हंस क्यों रहे हैं? क्योंकि चाहे ये छुट्टियां जैसी भी रही हो, एक बात तो पक्की है कि हम चारों यहाँ एक साथ हैं और डिनर कर रहे हैं। इससे ज्यादा और क्या चाहिए? इसीलिए मैं तुम सब से कहना चाहता हूँ कि मैरी क्रिसमस एवरीबॉडी। मैरी क्रिसमस गमी। अब कौन हो सकता है? ईस्टर बनी? अगर ऐसा है तो या तो वो लेट आया है या अगले साल के लिए जल्दी। हो। मेरी मदद करने के लिए मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ बच्चों। वाह, अच्छा चलता हूँ और बहुत डिलीवरीज करनी बाकी हैं। वैसे तुम्हें तोहफे कैसे लगे? कौन से तोहफे? ये वाले। फ्लोबा डाबा। हो मैरी क्रिसमस। आप सभी को भी मैरी क्रिसमस। Oh, I'm a cat. ये